बारिश फुल चल रही है। चेक करें किधर किधर गए हुए हैं ब्लॉक। और फिर मैं अभी जाने लगा हूँ घर। ओहो, गाड़ी सेंटर में घूम गई, कश्ती ना आनी पाए गई साकों। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और आज का जो व्लॉग है ना वो बड़ा स्पेशल हो रहा है जी। हम अभी जा रहे हैं ड्यूटी से घर और मौसम जो है वो आपके सामने है, बारिश फुल चल रही है। और इस वक्त जो हम अभी मौजूद है ना वो है DHA के एरिया, उधर से गुजर रहे हैं। बारिश सही धड़ाधड़ आ रही है, मज़ा आ रहा है। इस्लामाबाद का ये एरिया है जी जिधर हम अभी जा रहे हैं। ये मेरे साथ जो अभी इधर है ना वो है जी, ये अकील है, वो पीछे इम्तियाज़ बैठा है, शहद है और शफीक भाई, खुर्शीद भाई पर्सन जो है ना वो खुर्शीद भाई है। और जो शहद भाई है ना वो थोड़े से बीच वाले हैं। ये फिर मोटू कुछ जान दे सारे नए वाले खास तौर पे जान दे। रोडों पे ना पानी बहुत है इस वक्त जो है ना। ये देखें जी, हालात चेक करें। ओहो हालात सही हैं जी दोस्तों। बारिश जो है ना वो तो रुक गई है जी, अभी बिल्कुल सबूत माहौल बन चुका है। ये चेक करें, बारिश बिल्कुल स्टॉप हो गई है। और जो हम सोच रहे थे हमने नहाना है तो नहाने वाला प्रोग्राम तो बढ़ गया। ओहो, आगे क्या हुआ पड़ा है जी, आगे तो सारा निज़ाम दरम बरम हो गया है हवा की तरफ से। चलो देखते हैं, चेक करें किधर किधर गए हुए हैं ब्लॉक। ये समझो DHA का फ्लाईओवर है और इस तरफ से जो आ रहा है ये आ रहा है जी एक्सप्रेस वे। ये सारा एक्सप्रेस वे है। चेक करें गाड़ियाँ कैसे आ रही है। ये और ये फ्लाईओवर का वो रास्ता है। और मैं अभी ये गाड़ी है वो इधर खड़ी है और उधर से फिर जा रहा है दूसरी तरफ। और फिर मैं अभी जाने लगा हूँ घर से होके ना फिर आऊँगा। और ये है, चेक करें, वाह। हम अभी जो जा रहे हैं ना वो जा रहे हैं जी एक्सप्रेस वे। ये जो एक्सप्रेस वे है ना ये आपका आता है लाहौर से आता है और टी चौक के पास से ना वहाँ से दो रास्ते हो जाते हैं। एक जाता है सदर की तरफ और एक जाता है सीधा फैज़ाबाद। और फैज़ाबाद से फिर फैसल मस्जिद स्ट्रेट यही रास्ता जाता है। ये पिछले दिनों बन रहा था और उन्होंने ये जो अपग्रेडेशन किया ना वो ये किया, यानी कि फ्लाईओवर बनाया। और ये और आज हुआ क्या है, वो गाड़ी सेंटर में क्या हुआ है गाड़ी को, ओहो गाड़ी सेंटर में घूम गई है बिल्कुल। ये क्या करने लगा है, तो टायर ही उसके टायरों को कोई मसला है, एक्सल हो गया, एक्सल टेढ़ा हो गया। तो मैं चढ़ाई की थी फुटपाथ की, गाड़ी इस रोड से ना दूसरी तरफ चली गई है। आपको पुल नज़र आ रही है, ये है काक पुल। इसको भी इन्होंने अपग्रेड किया है और ये तकरीबन कोई 3 से 4 लेयर मेरे ख्याल में रोड है। आपको पीछे वीडियो में नज़र आ रहा होगा। ये सारी पुल इन्होंने 2 पुल यानी और बनाए हैं। पहले एक पुल थी ना उसके लेफ़्ट राइट एक पुल और खड़ी की है, ठीक है। और अभी हम जी पहुंच गए हैं। चाचा, एक तो बंदा खड़ा है वो देख ही नहीं रहा इधर उधर। ये है वो काक पुल जो इन्होंने अपग्रेड की है। और डेली ये हमारे लिए खजल खानी बनी हुई है इतने। चलो हम अभी जाते हैं अपने रोड की तरफ। ये आ गया जी साडा रोड। केड़ा साडा रोड, जेड़ा मॉडल टाउन का रास्ता है ना वो ये है। दोस्तों ये है साडा रोड। जेड़ा साडा रोड है ना वो चेक करो तुसी, हर जाते तक पानी लभना है। कंक्रीट है जी, पवी नहीं जो पहले पटीज गई है। ये सारे रोड के कमाल है। डेली इस जात वैसा गुजरना होता है। होना ना खड़े पाए गए जिसते। ए लो जी, ये सारा मॉडल टाउन का बाजार है। डिटा हुए तो हम कश्ती ना आनी पाए गई साकू। मॉडल टाउन के बाजार ही जो सा गुजरन लगे हैं। और अल्लाह भावे दरिया सिंध बना हुआ है।
ਹੁਣ ਲੱਭਣੀ ਹੈ ਖੁਸ਼ਕ ਜਗ੍ਹਾ ਜੈਸਾ ਆਪਣੇ ਕੈਮਰਾਮੈਨ को ਲਾਉਣਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਦਰਿਆ ਸੇਮ ਵਿੱਚ ਵੜਸੀ ਇਹਨਾਂ ਜਿਸ ਗਲੀ ਤੁਸੀਂ ਮੁੰਨਾ ਉਸ ਗਲੀ ਚਲਾ ਰਹੇ ਸਾਨੂੰ गली मेरी एंड वाली है जी है चलो चाची परे करना इत्था लाओ आओ। चलो दोस्तों ये है मॉडल टाउन का बाज़ार। चेक करें अभी बारिश आई है ना मॉडल टाउन में तो ये हालात बने हुए हैं इसके। मैं अभी यहाँ से निकलने लगा हूँ मॉडल टाउन के बाज़ार से और डज़ जाते हैं। फाइनली दोस्तों मैं अपने घर जो है ना वो आया हूँ पहुँच जिधर मैंने गाड़ी अपनी खड़ी करता हूँ। ये वो गेट है जिधर मैं अपनी गाड़ी खड़ी करता हूँ। मैंने गाड़ी पार्क कर दी है और बस इधर से निकलता हूँ। मौसम बड़ा फिट हुआ है। मैं अपना लैपटॉप ले लूँ फिर चलते हैं जी घर और देखते हैं आशिर क्या कर रहा है। आशिर एंड फातिमा गाड़ी मैंने खड़ी कर दी है और चल रहा हूँ। हवा बड़ी तेज़ चल रही है, इस वक्त फुल हवा है और बारिश बड़ी तेज़ आई है इधर इस्लामाबाद में। हवा भी फुल चल रही है, मौसम बड़ा फिट हो गया है। पहले तो बड़ी गर्मी थी लेकिन अभी सही टाइट मौसम है। अभी तक अब देखें गलियों में पानी है और मैं अभी पहुंचने वाला हूं घर। घर का जो मेरा गेट है वो ये है। मैं बस एंटर होने लगा हूं अपने घर में। क्या कर रही हो? पेपर लगा रहे थे। किस और फातिमा ये खड़ी हैं पेपर लगा रहे हो? हाँ। क्यों? वो इधर गंद आ गया। बारिश में नहाते रहे हो? लग तो यही रहा है आप सही ना आए हो है ना। मैं तो यही कह रहा था मैं घर जाके बारिश में नहाऊंगा और फिर तो बारिश रुक गई है ना। दोस्तों फाइनली मैं अपने घर पहुंच गया हूँ। बस सीढ़ियाँ चढ़ने लगा हूँ और जाता हूँ ऊपर। सारा दिन काम कर करके अंधेरा सीढ़ियों पे भी फुल है। अस्सलाम वालेकुम। हाशिर आ गया है जी। हाशिर कैसे हो? तुझे तो लगता है सर्दी लगी हुई है। नहाते रहे हो बारिश में? मुझे पहले सर्दी लगी है। बारिश में नहाते रहे हो? हाँ? ना करो ये। मुझे अभी यही समझ आ रही है कि तुम बारिश में नहाए और तुम्हें फुल सर्दी लगी है। तुम्हारे हाथ बिल्कुल ठंडे हैं यार। मैं नहाए हूँ पापा। नहाए हो? सही मज़ा किए हैं। मैं तो यही सोच रहा था मेरा। और आज ना मेरे कमरे की सेटिंग फिर चेंज हो गई है जी। अच्छा तो आज आप लोगों ने फिर सेटिंग चेंज कर दी है। पीसी सही नहीं आ रहा तो वो फिर से पुरानी जगह पे टेबल और वो सारी चीज़ें सेट कर दी है। अच्छा लग रहा है। दोस्तों फाइनली मैं अपने घर आ गया हूँ और जो मैंने गाड़ी खड़ी करनी थी वो मैंने कर दी है और गाड़ी मेरी वो खड़ी है जो मैं आपको दिखा रहा था। ये इस्लामाबाद का सारा जिधर हम रहते हैं ये उस जगह का व्यू है। ये देखें दोस्तों ये मेरा आज का व्लॉग था। अगर आप लोगों को मेरा ये व्लॉग पसंद आए तो आपने चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें और वीडियो को ज़रूर दोस्तों के साथ शेयर करें। कमेंट्स में बताएं, लाइक किया करें ताकि आपका भाई सही वायरल हो। आप लोगों ने वायरल करना है। चलो नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।